हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने स्कूटर पे लगे हुए छोटे डेंट कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो ये जो कुछ दिन पहले कांड हुए मेरे सिस्टर के साथ, ये डेंट लगे हैं यहाँ पे हल्का सा एक्टिवा पे, आपको दिख रहा होगा। तो ये डेंट पड़ना एक तरह से आम सी बात है। ट्रैफिक में स्कूटर चलाओगे या बाइक चलाओगे कहीं ना कहीं लगती है रहती है। तो जबकि स्कूटर जो है वो तो एक तरह से सारा मेटेलिक बॉडी का ही है हमारा। तो ये अगली स्कूटर से हिट हो गया जुपिटर से। तो डेंट देख के बंदे का मूड ख़राब तो होता ही है, आपको पता ही है। इस पर पैसे बहुत लगते हैं, 300 400 250 जितने आपकी लेबर चार्ज करता होगा इसको निकालने के लिए। तो इस कॉस्ट को बचाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। तो डेंट निकालने से पहले आपको ये बता दूँ, एक तरह से मेटल बीटिंग का काम नहीं है, एक तरह से डेंट को प्रेस करके बाहर निकालते हैं। आपको दिखाता हूँ। अगर आप हथौड़े से ठोक ठोक के डेंट बाहर निकालेंगे तो वो डेंट साफ से बाहर नहीं निकलेगा और उसका पेंट भी चटक के बाहर आ जाएगा। तो मेटल की जो ये शीट है ये बहुत पतली है, एक तरह से पेपर टाइप है। जैसे पेपर नहीं होता, हमारा कपड़ा होता है पेपर, तो उसको प्रेस करके हम एक तरह से शेप में लेते हैं। जैसे पेपर पे वट चढ़ा होता है, उस पेपर को हम प्रेस करके या फिर किसी तरह से हम स्मूथ करते हैं, प्लेन करते हैं। तो इसी तरह से डेंट को भी इसी आराम से निकालेगा। मेटल शीट बहुत पतली होती है एक तरह से स्कूटर की। तो हम ये बीटिंग का काम कम से कम करेंगे और प्रेस का काम ज़्यादा करेंगे। मतलब कि हथौड़े से पीछे से उसके प्रेस करेंगे, दबाएंगे, दबाने से डेंट अच्छा निकलता है। तो इस वीडियो में कोशिश करूँगा कि आपको ये इसका स्कूटर का निचला फ्लोर जो है इस मेटल को निकालना दिखाऊँ, ये पार्ट को रिमूव करना और इंस्टॉल करना सिखाऊँगा। और ये डिक्की है, इसको कैसे टेक आउट करते हैं वो दिखाऊँगा। तो इसको खोलने का बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होएगा, तो इसलिए मैं इसको डिक्की को बाहर टेक आउट करूँगा, ये दिखाऊंगा क्या प्रोसेस है इसको निकालने की। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, डेंट निकालने के लिए आपको दिखाता हूँ कौन कौन से टूल चाहिए। एक तो हैमर चाहिए बेटिंग के लिए भी, और इससे प्रेस करेंगे पीछे से। ये 10 mm की सॉकेट, टी हैंडल, ये फिलिप्स हेड स्क्रू ड्राइवर, और ये फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर वाला, ये फिलिप्स हेड और ये फ्लैट हेड, और ये हमारा 12 mm का टी हैंडल। और ये कुछ हमें रबड़ की स्लैब्स चाहिए होंगी, बहुत अच्छी क्वालिटी की रबड़ है, एक तरह से आपको ये टायर मार्केट से मिलेगी। ये रबड़ स्लैब्स की जरूरत पड़ सकती है। तो इस प्रोसेस को शुरू करने से पहले हमें एक स्कूटर का मैट भी चाहिए होगा, फ्लोर मैट। ये तो कंपनी का जेन्युइन है और ये आफ्टर मार्केट है। तो ये बताऊँगा क्यों मैं ले रहा हूँ मैट को। इसकी सरफेस पर रख के मैं डेंट निकालूँगा। तो सबसे पहले हम इस पार्ट को खोलेंगे। इस पार्ट को खोलने के लिए आपको यहाँ के स्क्रू जो टूट चुका है मेरा स्कूटर का, एक यहाँ का स्क्रू, एक फ्रंट का यहाँ का स्क्रू, और यहाँ का स्क्रू खोलने के बाद इसको पॉप आउट करके बाहर निकालना, मतलब खींच के बाहर निकालना है। डरने की कोई ज़रूरत नहीं, टूटेगा नहीं। इसको खींच के बाहर निकालना। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। इसको निकालने के बाद मैं वापस आता हूँ। सो फ्रेंड्स, मैंने इसका ये अगला नंबर प्लेट का पोर्शन वाला टापा निकाल दिया बाहर। अब इस पोर्शन को खोलने के लिए, इस पार्ट को खोलने के लिए बहुत इजी काम है। आपको 10 mm की टी हैंडल से की सॉकेट से ये 2 नट निकालने हैं, 10 mm की सॉकेट से। और इस साइड का 1 2 3 4 नट इस पोर्शन का निकालने हैं, ठीक है। और 1 नट जो फ्लोर पे लगा है ये निकालना पड़ेगा आपको। ये 5 नट खोलने के बाद आपकी एसेसरी बाहर निकलेगी। तो चलो खोलते हैं नट को। तो नट खोलने के बाद मैं वापस आता हूँ। तो मैंने इसके पाँचों नट निकाल दिए हैं, 2 3 4 और 5वां ये फ्लोर का। सो ये नट निकालने के बाद मैंने ये एसेसरी बाहर आ गई। एसेसरी बाहर आने के बाद आपको ये 2 नट खोलने हैं, ये 10 mm की टी हैंडल से। तो चलो खोलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा ये हिस्सा खुलने लगा है, साइड वाला पैनल, इस पर डेंट लगा हुआ है। तो केयरफुली मैं एक हाथ से खोलने लगा। ये टी हैंडल को यहाँ पे रखते हैं और अपने ये सपोर्ट देते हैं लेग से, और इस नट को खोलते हैं। खोल गया। तो ये हमारा पैनल खुल के बाहर आ जाएगा। इसको बस बाहर खींच लो, हैंडल उधर करके।
ये निकला है बाहर, कोई दिक्कत नहीं है, बस एक तरह से यहाँ से निकालना तो फ्लोर से। तो ये डेंट लगा पार्ट यहाँ पे, तो चलो डेंट रिमूव करते हैं। सो अब तो ये देख रहे हैं यहाँ पे थोड़ा सा उठा हुआ पार्ट को, तो यहाँ पे हमारा डेंट है एक तरह से, यहाँ से डेंट है यहाँ पे, ये देखो ये हमारा पोर्शन है, यहाँ से थोड़ा अंदर से उठा हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको रखेंगे और यहाँ से थोड़ा सा इसको प्रेस करेंगे, दिखाता हूँ आपको। सो थोड़ा लेंगे, थोड़े की एज से लेके हम इसको प्रेस करेंगे ये डेंट को। सो इसके ये पोर्शन में डेंट पड़ा है, यहाँ से अंदर है पोर्शन, ये देख लो ये अंदर है यहाँ से। तो अब इसको प्रेस करेंगे। देखो फ्रेंड्स हमारा डेंट थोड़ा बाहर आ गया, देख लो आपके सामने। एक तरह से मैंने कोई बीटिंग का काम नहीं किया, अभी थोड़ा सा डेंट यहाँ से है, तो पीछे से तो हमारा डेंट बाहर आ गया। हमने सिर्फ प्रेस किया, देख लो यहाँ प्रेस किया, ठीक है। तो लाइन वाइज हमने प्रेस करना है, हमने यहाँ से प्रेस करते करते हम यहाँ तक पहुँचे, यहाँ पे रह गया। अब इसको प्रेस करते हैं हम। सो फ्रेंड्स अगर इसको आपको बीटिंग का काम करना है तो आपको यहाँ पे रबर की स्लैब रखनी पड़ेगी, जिससे आपको पेंट ख़राब नहीं होएगा और डेंट भी साफ़ सुथरा निकलेगा। तो इसके लिए मैं ये पतला वाला स्लैब यूज़ करूँगा। तो इसको बीटिंग करेंगे थोड़ी सी। ओके फ्रेंड्स, ये देखो आपके सामने रिजल्ट। मैं डेंट को कितनी सफाई से बाहर निकाला, देखो बस ये स्क्रैच का एक तरह से निशान है, बाकी आपका सामने देख लो डेंट कितनी सफाई से निकल गया। ये देख लीजिए, आप वीडियो रिवर्स करके देख सकते हैं डेंट कैसे पड़ा हुआ था। एक्चुअली बात ये है कि ये जो मेटल शीट है पतली है, मतलब कि एक तरह से पेपर है, इसको मुक्का मारेंगे तब भी डेंट पड़ेगा और डेंट इजीली आपका बाहर भी आ सकता है इस पैनल से, जैसा कि मैंने आपको दिखाया। आप वीडियो रिवर्स करके देख सकते हैं, बैक जाके देख सकते हैं कि कैसे डेंट पड़ा था। ये आपके सामने में रिजल्ट निकाला, ये देखो ये मैं बीट मार्क से एक तरह से रबर किए हैं, ये रबर से मैंने बीटिंग की है। रबर से बीटिंग करने का फ़ायदा ये है कि आपका जो डेंट है ना, डेंट का यहाँ पेंट नहीं उखड़ेगा। आपने देखा होगा ना जैसे पेंट उखड़ाता है, डेंट वाले जो डेंटिंग का काम करते हैं तो पेंट उखड़ा होता है, ये आप फोटोज में देख रहे होंगे। जो डेंट निकालते हैं वो थोड़ा सा डायरेक्टली बीट करते हैं, जबकि बीट करने के लिए आपको हैमर, रबर हैमर यूज़ होना चाहिए। जैसे कि मेरे पास रबर हैमर है नहीं, मैंने क्या किया, स्लैब रखा डेंट की, स्लैब रखा था डेंट की ऑपोजिट साइड पे। तो बीट करता करता मैं इसको बिल्कुल सीधा कर दिया। डेंट कई बार प्रेस करने से भी, मतलब दबाने से भी निकल जाता है और थोड़ा बीटिंग की ज़रूरत पड़ जाती है कई बार। पर रबर स्लैब लेके आयरन का हैमर यूज़ करना है। अगर आपके पास रबर स्लैब नहीं है, आयरन का हैमर नहीं है और रबर का हैमर है, तो आप रबर के हैमर से डेंट ईजीली बाहर निकाल सकते हो और डेंट से निकालते दौरान आपका पेंट उखड़ेगा नहीं। जैसे ये आपका स्क्रैच लग गया तो स्क्रैच तो मिट जाएगा कंपाउंड की पॉलिश से। तो आपने मेरी पिछली प्रीवियस वीडियो में देखा होगा स्क्रैच कैसे निकला था। ये पेंट नहीं उखड़ा है, ये दाग पड़ गया एक तरह से, हिटिंग का दाग, ये भी आपको निकाल के दिखाऊंगा। तो स्क्रैच निकालने की वीडियो आप ऊपर आई बटन पे आ रही है, आप देख सकते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग ए टाइम मैं ये पैनल
बाद में इंस्टॉल करूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा इसका फ्लोर कैसे रिमूव कर लिया। तो इसको मैं साइड पे रखता हूँ। सो फ्रेंड्स, फ्लोर को रिमूव करने के लिए सबसे पहले आपको डिक्की खोलनी पड़ेगी। डिक्की इसलिए क्योंकि आपको ये मैट को बाहर निकालना है। तो ये डिक्की के यहाँ पर फंसा हुआ है, तो आपको बूट खोलना पड़ेगा। बूट पहले टेक आउट करने दिखाता हूँ सीधा एक तरह से। तो बूट बाहर निकालने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे टेक्निक है। सबसे पहले आपको इसको बूट को खोलना पड़ेगा। खोलने के बाद अंदर जो लॉकिंग वायर है, लॉकिंग वायर को नीचे से खोलने के बाद डिस्कनेक्ट करनी पड़ेगी। फिर आपको बूट की जो पिछली जो लाइट की वायर है वो यहाँ से निकालनी पड़ेगी। तो चलो खोलते हैं इसको। तो मैंने बूट को खोलने के लिए इसका 12 mm का यहाँ का नट खोल दिया, 12 mm का यहाँ का नट खोल दिया और 12 mm का यहाँ का नट खोल दिया। तो हम इस सीट को भी खोलेंगे, या 10 मिलीमीटर के नट लगे हैं। इसको खोलने के बाद ये सीट को हम बाहर निकालेंगे। सो वेट। सो सीट के भी मैंने नट निकाल दिए, ये 10 mm का नट और ये 10 mm का नट। सो सीट को बाहर निकाल लेंगे। सो एक बात और दोस्तों, बूट निकालने से पहले आपको अगर एक्टिवा पे जो एक्सेसरी लगी है, जो कि मैंने निकाल दी है, जो कि ये पड़ी है, जो कि मैंने एक्सेसरी निकाल दी है, इसलिए निकाली है ताकि मैं कम से कम टाइम ले सकूँ। तो एक्सेसरी निकालने के लिए यहाँ का नट, 2 पीछे के यहाँ के होल्डिंग नट और एक यहाँ का नट खोल दो और आपकी एक्सेसरी बाहर आ जाएगी। तो सीट को टेक आउट करते हैं। सो मैंने सीट को बाहर निकाल दिया। ये सीट का एक तरह से लॉकिंग मैकेनिज़्म है, पिवट मैकेनिज़्म। तो चलो अब बूट को उठाते हैं। वेट। तो मैंने सारे अपने एक्टिवा के जितने नट है, ये साइड पैनल के नट, ये बूट के नट और ये सीट के नट 2 हैं। तो बूट को निकालते हैं हम बाहर। सो इसको उठा के, इसको उठाने के बाद आपको ये वायर को, ये जो इसकी लॉक वायर है, इसको निकालना पड़ेगा आपको। ये वायर निकालना बहुत इजी है, तो दिखाता हूँ। सो फ्रेंड्स, मैंने अपनी गैराज से, मतलब कि अपने मशीनों के जो आयरन रॉड होती है, मैंने ये लिए एक सपोर्टिंग के लिए, क्योंकि मेरे पास एक हाथ है, हेल्पिंग हैंड नहीं है, तो कैमरा होल्ड करने के लिए। तो इसको पहले वायर को ऊपर पुल करेंगे, ये ऊपर पुल करके इसकी वायर यहाँ से निकाल देंगे। मुश्किल काम है एक तरह से। ये बहुत इजीली बाहर आ गई वायर, मतलब कि बताता हूँ वो कैसे डालते हैं। तो इसको नीचे से, What the fuck is that? Sorry. So मैकेनिज्म इसका ये था, वायर ऐसे अटकी हुई है, हमने इसको इस वायर को यहाँ पे लॉक होती है, इसको हमने पुल अप किया। पुल अप करने के इसको हम आगे खींच के नीचे प्रेस कर देंगे, जिससे आपका ये बूट की वायर निकल गई। ये देखो निकल गई। तो नेक्स्ट काम है हमारा यहाँ इलेक्ट्रॉनिक की वायर बाहर निकालने में। तो ये वायर हमारी पीछे को जा रही है, जो वायर पीछे को जा रही है वही हमारी वायर डिस्कनेक्ट करनी है। सो इसके कनेक्टर्स हैं ये वाले। तो मैं इसको, ये तार को खोलने के बाद वापस आता हूँ। ऑलराइट गाइस, मैंने ये वायर खोल दिया। इस वायर को खोलने की जरूरत नहीं, क्योंकि पेट्रोल टैंक के पास जाती है, जो कि फ्यूल इंडिकेटर का काम करती है। तो चलो बूट उठाते हैं अब हम। वेट। सो बूट को हम उठाते हैं। सो इसको उठाने के लिए मैंने बूट को टेढ़ा किया, फिर ऊपर पीछे लिफ्ट कर लिया, आपने देखा होगा। तो ये बूट की ये रबड़े हैं, ये रबड़े यहाँ पे पड़ी रहेगी, आई थिंक वो रही। आपको दिखाता हूँ बूट का निचला हिस्सा। सो बूट का निचला हिस्सा है। सो यहाँ पे हमारा बूट जो है हुक होता है, यहाँ पे सीटेड होते हैं, यहाँ पे सीटेड होता है हमारा पिछला बूट का हुक।
यहाँ पे और यहाँ पे सीटी होता है। तो ये हमारा बोट निकल गया। अब बारी है फ्लोर की ये निकालने की। दिखाता हूँ कैसे निकालते हैं। सो फ्लोर को निकालने के पहले ये फ्लोर मैट निकाल दो। ये जेन्युइन होंडा का फ्लोर मैट है, इसको साइड पे रख दो। ओके, और 10 mm की गोटी लो। गोटी खोलने के बाद पहले आपको बता देता हूँ, ये वाला बूट का हिस्सा, ये फ्लोर का हिस्सा एक है, और वो जो दूसरा फ्लोर है ये सारा फुट पाम है, ये फुट फ्लोर है, ये पूरा जॉइंट होता है। आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको ये नट खोलना पड़ेगा। 1 2, ये 2 पहले नट खोल के वापस आते हैं हम। चलो खोलते हैं। तो ये हमारा फ्लोर निकल के बाहर आ गया। ये वाला हिस्सा, हालांकि इस पर हल्का सा स्क्रैच पड़ गया, ये तो आम बात है, एक तरह से पैर लगता था जो कि। तो ये हमारा फ्लोर निकल के बाहर आ गया। तो ये हमारा फ्लोर निकल के बाहर आ गया, जिससे हम साइड स्टैंड खोल सकते हैं। तो ये हमारा फ्लोर का आधा हिस्सा। तो ये वाला जो हिस्सा ये पूरा होता है इधर से, ये और दूसरा फ्लोर पूरा ज्वाइन होता है। तो उसको खोलते हैं हम। तो चलते हैं हम दूसरा फ्लोर खोलने के लिए। इसके लिए आपको 4 नट खोलने पड़ेंगे। 1 2 3 4, ये 4 नट खोल के आपका पूरा फ्लोर बाहर आ जाएगा। ऑलराइट गाइस, मैंने ये सारा फ्लोर खोल दिया है। इसके चारों के 4 नट खोल दिए हैं। अगर आपके स्कूटर में एक्सेसरी नहीं लगी होती तो आपको 5वां नट भी खोलना पड़ता है। तो चलो मैं फ्लोर निकाल के सकता हूँ। ये पूरा जॉइन होता है इस तरह से फ्लोर। सो इसके हम सारे नट बोल्ट संभालते हैं इस तरह से। तो इसको निकालते हैं। काट गया। अच्छा, इसको उठाया। ये आ गया। ठीक है दोस्तों, ये हमारा फ्लोर हो गया बाहर। तो मेरी खुद की एक्टिवा मैंने खोल दी सारी। ये देख लो, ये होता है हमारा राइट फुट का फ्लोर पूरा होता है ज्वाइन। ये लेफ़्ट फुट का हाफ होता है, बिल्कुल छोटा टुकड़ा होता है। तो ये पैनल मैंने आपको निकालना सिखा दिया। सेम उसी तरीके से आपको ये वाला पैनल खोलना है। 2 नट इसके खोलने हैं, एक यहाँ का खोलना है फ्लोर का नट, और बाकी बचे 1 2 3 4, ये 4 नट यहाँ के खोलने। तो आपका ये वाला साइड का भी पैनल बाहर आ जाएगा। आपको हेडलाइट तो खोली मैं दिखाई होगी कितने सारी वीडियोस में, जो प्रीवियस वीडियो है। तो देख लीजिए, आई बटन में वीडियो आ रहा होगा हमारा ये इंडिकेटर कनेक्शन का, उसमें जाके देख लीजिए कैसे खुलता है। तो ये मडगार्ड कभी खोलना मत, क्योंकि ये एक्टिवा 1G 2G 3G और 4G के एक्टिवा के मडगार्ड खोलने बहुत डिफ़िकल्ट है, जो कि आपको सारा हिस सिस्टम ही खोलना पड़ता है, हैंडल टी का, फिर जाके आपका मडगार्ड बाहर निकलता है। बहुत औखा काम है। तो आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आपको आई बटन में वीडियो का लिंक आ रहा होगा, आई बटन क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं इंस्टॉलेशन और रिमूविंग का, जो कि मैं बताया था आपको कि मडगार्ड आपको रिमूव नहीं करना है। अगर आप रिमूव कर सकते हो और इंस्टॉल कर सकते हो तो आप आई बटन पे वीडियो देख सकते हैं। सो ये रही थी मेरी वीडियो का मेन मकसद, एक्टिवा के बॉडी पार्ट्स कैसे खोलने हैं और डेंट कैसे निकालना है, जो कि मैंने पैनल यहाँ पे रखा है। ये देख लीजिए, यहाँ पे डेंट पड़ा था ना। तो वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, सॉरी फॉर डैट। आपके पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। अगर आपके यहाँ पे भी डेंट पड़ता है, यहाँ पे भी डेंट पड़ता है, ये आपको पूरा ये पैनल पूरा डेंटेड होता है, अंदर प्रेस होता है। तो जो इस तरीके से मैंने डेंट बाहर निकाला, प्रेस करके पहले निकाला है, प्रेस करके और हैमर बीटिंग से रबर के हेल्प के साथ। तो उसी तरीके से आपको डेंट बाहर निकाला है, जिससे आपके 250 300 या 200 जितने रुपये बचते हैं आपके बचेंगे। मैकेनिक की जितने भी आपसे चार्ज करता है। तो आपको अगर यहाँ पे डेंट पड़ता है तो भी प्रेस करके बाहर निकालना है। हल्की सी बीटिंग की जरूरत पड़ सकती है हैमर की, रबर की हेल्प से। यहाँ पे
ये कॉमन पार्ट होता है एक्टिवा का जिस पे डेंट पड़ता है। ये मेन कॉमन पार्ट होता है एक्टिवा जहाँ पे सबसे डेंट पड़ते हैं। या तो ये प्रेस हो जाएगा अंदर, यहाँ पे डेंट पड़ेगा, या फिर यहाँ पे डेंट पड़ेगा। मैं काफ़ी दोस्त लोगों के यहाँ पे भी देखे हैं और सबसे यहाँ डेंट देखे हैं। तो प्रेस करके और हैमर की हल्की सी बीटिंग से बाहर रहते हैं, रबर हैमर की हेल्प से। तो मेरे वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आपको एक्टिवा के पार्ट कैसे बाहर निकालने हैं और कैसे इंस्टॉल करने हैं। तो सारी मैंने एक्टिवा खोल दी है। अब इंस्टॉलेशन कैसे करें। इंस्टॉलेशन के लिए सबसे पहले आपको जो सा लास्ट पार्ट पहले निकाला था वही फर्स्ट पार्ट पहले इंस्टॉल करना। जैसे मैंने फ्लोर टेक आउट किया था, ये फ्लोर इंस्टॉल करेंगे, फिर वो वाला फ्लोर इंस्टॉल करेंगे, फिर रबर मैट इंस्टॉल करेंगे, फिर जो पिछला बूट इंस्टॉल करेंगे, फिर अगला पार्ट इंस्टॉल करेंगे। दोनों पार्ट, साइड पैनल और विचकारला पार्ट, वो इंस्टॉल करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये लगाएंगे। ओके फ्रेंड्स, मैंने ये फ्लोर इंस्टॉल कर दिया है, देख लीजिए। तो फ्लोर इंस्टॉल करने से पहले आपको टेक्निकल हल्की सी नॉलेज बताने जाता हूँ जो लोगों को पता नहीं चलता। तो इस एक्टिवा में पेट्रोल टी नहीं होता, पेट्रोल वैक्यूम टी होती है, जो कि ये टैंकी के नीचे होती है। ये वैक्यूम टी होती है हमारी। वैक्यूम टी पहले यहाँ से एयर सक होगी, सक नीचे, सकिंग पाइप नीचे होती है, और जो पेट्रोल रिलीजिंग पाइप होती है वो कार्बोरेटर में जाती है यहाँ पे। तो कार्बोरेटर काफ़ी गंदा हो गया, ये थोड़ा क्लीन करने वाला हो गया। तो आपने अगर वीडियो नहीं देखा कार्बोरेटर क्लीनिंग का तो आप ऊपर आई बटन आ रहा होगा, वहाँ जाके देख सकते हैं कार्बोरेटर क्लीनिंग की वीडियो। थोड़ी इंग्लिश में है, कंप्लेंट मत करना। तो चलो चलते हैं इस फ्लोर को इंस्टॉल करने के लिए। इस फ्लोर को इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा वो आपका बूट कैसे उठाना है। सो फ्रेंड्स, हम इस साइड का फ्लोर बैठाएंगे। तो इस फ्लोर पे भी कई बार डेंट पड़ जाते हैं यहाँ पे कई बार, तो डेंट को भी यहाँ से प्रेस करके बाहर निकालना है। फिलहाल तो इसमें डेंट नहीं है। अगर आपके फ्लोर पे कहीं पे भी डेंट पड़ता है, आगे यहाँ भी कहीं भी डेंट पड़ता है, तो इसको पीछे से ही प्रेस करके बाहर डेंट निकालना है। चलो इंस्टॉल करते हैं इसको। ऑलराइट फ्रेंड्स, मैंने इसका दूसरा फ्लोर भी इंस्टॉल कर दिया है, जिसको 1-2 नट लगे। वैसे तो 3 नट लगते हैं, ये तीसरा नट एक्सेसरी के लिए होता है, और दूसरे को 4 नट लगते हैं, और 5वां नट लगता है इसको एक्सेसरी का। तो ये मैंने फ्लोर इंस्टॉल कर दिया। थर्ड थिंग हमारी ये है कि इसका जेन्युइन हमारा फ्लोर मैट इंस्टॉल करना है यहाँ पे। तो ये सारे जो इसके पॉइंट्स है, प्लग पॉइंट्स है, हुक पॉइंट है, इसे फंसा दो, आपका मैट इंस्टॉल हो जाएगा। तो होल्स में मैट के ये पॉइंट्स आने होते हैं। चलो इंस्टॉल हो गए, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। फिर हमारा मैट इंस्टॉल हो गया। अब हमारी हुड इंस्टॉल करने की बारी है। सो दोस्तों, हुड इंस्टॉल करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे साथ एक चीज़ सामने आई है, जो मेरी डिक्की की वायर है या लॉक वायर है। ये बस कुछ ही देर की मेहमान है, बस टूटने वाली है। ये देखो, सो ये डिक्की की वायर यहाँ से टूटने वाली, क्रैक हो चुकी है इधर से। ये देख लिए, बस 2 तारों का सहारा है। सो इसकी मैं सेपरेट वीडियो बनाऊँगा कैसे डिक्की की वायर रिप्लेस करते हैं। तो फिलहाल तो मैंने ये वायर निकाली है आपको डेमो देने के लिए, कि जब भी आप डिक्की रखेंगे यहाँ पे तो कैसे आपको वायर इंस्टॉल करनी है। तो ये इसका क्लिप, यहाँ पे मेन क्लिप। तो हमने क्या करना है, यहाँ से बस अंदर घुसानी है, हो गया आपका काम। ऐसे इंस्टॉल होती है, बस सेम वे। बस नीचे से डालो और हो गया काम आपका। ये नीचे से डालिए हमने, हो गया काम आपका। और नीचे से ही आपकी वायर जाती है बाहर। वंस अगेन नीचे से डाली, एक हाथ का काम बहुत औखा है। नीचे से डाली और हो गया। और आपका ये जो हुक है यहाँ पे अपने पैच बैक कर देना। सो ये ऐसे निकलेगी वायर।
सो इसकी मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल तो मैं कल लेने जानी वायर, तो इसकी भी सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, हाउ टू रिप्लेस ये आपकी डिक्की वायर, ठीक है, ऑफ एक्टिवा। तो चलो ये निकालते हैं हम। अब वो बूट को इंस्टॉल करते हैं हम। सो बूट को इंस्टॉल करने से पहले हम इस वायर को वापस लगा दें। सो आपका डिक्की को रखने से पहले ये देख लीजिए, ये आपके पिछले से इंस्टॉलिंग पॉइंट है जो कि यहाँ पे सीटेड होंगे। उसके बाद आपके ये 2 नट कसेंगे, फिर तीसरा नट कसा जाएगा। तो इससे हम रखते हैं वापस। चलो सो हमने डिक्की जब रखी, वो देखो इसका वो सीटिंग पॉइंट, ये दोनों सीटेड है यहाँ पे। तो अब बारी आती है हमारी यहाँ पे 2 नट यहाँ पे लगाने के लिए और ये नट यहाँ पे लगाने के लिए। और उससे पहले आपको इसकी वायर इंस्टॉल करनी पड़ेगी। चलो इंस्टॉल करते हैं वायर। सो मैंने डिक्की को होल्ड कर दिया स्टिक की वजह से वापस। तो इसकी जो पिछली डिक्की की वायर है, जो कि मैं कुछ दिन तक रिप्लेस करूँगा, उसकी वीडियो बनाऊँगा। इसको हम इंस्टॉल करते हैं ऐसे। ये नीचे से ऊपर होगी, आगे स्लाइड कर दो और यहाँ पे प्रेस बैक कर दो, ये आपकी होगी वायर इंस्टॉल। तो चलो टेस्ट करते हैं। चाबी लगाई हुई है, ये आपकी डिक्की वायर ऐसे लग गई, ठीक है। और अब हम इलेक्ट्रिक वायर इंस्टॉल करेंगे यहाँ पे, जो कि हमारी पीछे से होती हुई आ रही है, यहाँ पे इंस्टॉल होएगी। चलो इंस्टॉल करते हैं वायर। सो वायर इंस्टॉल करने के बाद इसका कनेक्टर निकालेंगे, जो कि मैंने छोड़ा था यहाँ पे। ये रहा इसका कनेक्टर, ये रहा इसका कनेक्टर। इसको वापस इंस्टॉल करेंगे। ये हो गया इंस्टॉल हमारा। तो चलो अब चेक करते हैं इंडिकेटर वगैरह इसकी कम होते हैं नहीं। चेक, हर चीज़ बंद करने से पहले चेक जरूर करते हैं। चलो काम करो, शुक्र है। तो लाइट भी काम कर ही रही है। तो चलो इस बूट को हम बंद करते हैं। अब इस रॉड को हटा के हम बूट बंद करेंगे। तो बूट बंद करने से पहले भी ये बंद करनी पड़ेगी। ये रॉड जो हमने फैक्ट्री से उठाई है, इसको हटाते हैं, जो कि आउटसाइडिंग। तो ये बूट हमारा हो गया इंस्टॉल। तो इसके बाद हम इसके 3 नट कस देंगे। नट कसने के बाद हम इसकी सीट लगाएंगे। सीट लगाने के बाद हम इसका अगला पैनल लगाएंगे। तो गाइस मैंने इसके तीनों नट इंस्टॉल करते हैं 12 mm के, यहाँ का और यहाँ का, यहाँ का। और अब हम सीट इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले सामान इसका वापस रखें। सो सीट इंस्टॉल करने के लिए सीट की जो ये 2 नट है, इसको हम इन होल में रखेंगे, मूविंग पिवट पे कसने के बाद ये 2 नट है, हम इसको कसेंगे। तो चलते हैं। सो मैंने सीट भी इंस्टॉल कर दी है, यहाँ के 2 नट कस के पिवट पे। तो चलो बंद करते हैं इसको, होगी लॉक, ठीक है। तो लास्ट पार्ट इंस्टॉल करने के लिए अगला पैनल, जो कि हमने डेंट निकाला है, जिसका हमने बाहर सफाई से पता लग रहा है डेंट, पेंट मार्क जो उतरा है, एक तरह से ये स्क्रैच मार्क है, दाग का मार्क ही है। यहाँ पे रबर के मार्क्स लग गए। एटलीस्ट पेंट तो नहीं उखड़ा, नहीं तो लोगों के पेंट उखड़ जाते हैं। तो चलो इसको इंस्टॉल करते हैं। तो गाइस मैंने ये डेंट वाला पैनल भी इंस्टॉल कर दिया, इसकी एक्सेसरी भी इंस्टॉल कर दी है। तो आप देख सकते हैं अब डेंट कहीं पे नज़र नहीं आ रहा, जो कि यहाँ पे डेंट पड़ा था आपके सामने ही है, सफाई से डेंट निकला है। ये देख लीजिए डेंट एक बार और कहाँ पे पड़ा था, नहीं आ रहा कहीं पे डेंट पड़ा था। ये पोर्शन था, ये वाला पार्ट था जिस पे डेंट पड़ा था, ये क्लियरली निकल चुका है आपके सामने, देख लो। बस स्क्रैच है एक तरह से, ये भी कंपाउंड मार के साफ हो जाएगा। तो चलो थोड़ी देर तक मैं इसको साफ भी करूँगा, आपको दिखाऊंगा। तो अगला पार्ट भी इंस्टॉल करते हैं हम, जो कि वो पड़ा पार्ट वो सोर्स पार्ट को इंस्टॉल करने के लिए वो पार्ट को अंदर पॉप इन करना पड़ेगा। फिर 2 स्क्रू यहाँ के कसेंगे, 2 स्क्रू पीछे से कसेंगे। तो चलो। सो फ्रेंड्स मैंने इसका अगला नेम प्लेट, नंबर प्लेट वाला टापा भी वापस इंस्टॉल कर दिया। तो एक बात और दिखाता हूँ डेंट का, मतलब कि डेंट, ये वीडियो इसी पे बनाई थी, बट आपको सारी एक्टिवा खोल के दिखाना भी दिखा दी मैंने आपको। तो वो निचला जो मैट है, फ्लोर मैट आफ्टर मार्केट, वो इंस्टॉल करेंगे।
बहुत इजी है ये तो। चलो बार बार ही इंस्टॉल होता है। चलो ठीक है दोस्तों, तो पिछली एक्सेसरी इंस्टॉल करें जो वहाँ पे पड़ी है, उसको इंस्टॉल करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ कहाँ इसके नट लगेंगे। एक तो यहाँ पे लगेंगे नट, दो पीछे लगेंगे और एक वहाँ पे आगे। सो दोस्तों आपको कैसा लगा वीडियो? होप यू लाइक दिस वीडियो। मेरा मकसद ये था कि इस वीडियो से आपको कि डेंट निकालने की प्रोसेस कैसे होती है, और बहुत इजी काम होता है डेंट निकालना। सो डेंट निकालना आयरन हैमर से बीटिंग से नहीं निकलता ज़रूर है, बट उससे पेंट आपका ख़राब हो जाता है। तो मेरी वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आपके ढेरों बहुत सारे पैसे बचे, जो कि आपके एक्टिवा चलते रास्ते ठुक जाती है। मेनली यहाँ से ठुकती है या फिर यहाँ से ठुकती है इस पूरे पोर्शन पे। तो वो उसका डेंट निकालने का प्रोसेस भी ऐसे ही, बस प्रेस करके सारा डेंट बाहर निकाल दो तो ये भी निकाल सकता था। बट इसके लिए व्हील खोलना पड़ेगा, फिर शोकर बाहर निकालना पड़ेगा, तब यहाँ पे हल्का सा डेंट पड़ा वो निकल सकता था, बट मैं निकाला नहीं। तो फिर किसी वक्त में निकालूंगा डेंट। तो अब इसका हम स्क्रैच गायब करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने इसका जहाँ पे डेंट पड़ा था ये पोर्शन का मैंने स्क्रैच रिमूव कर दिया। देख लो, पता ही नहीं लग रहा था कि यहाँ पे डेंट पड़ा था कभी नहीं। हालांकि हल्का सा पेंट लगता है उतर गया, बट ये कंपाउंड से साफ़ हो ही रहा था। बट मैं चलो सोचा था कि चलो वीडियो शॉर्ट कर देता है। शॉर्ट भी नहीं हुआ, एक तरह से लॉन्ग वीडियो हो गया। सो दोस्तों ये हमारा डेंट निकल गया बाहर। एक तरह से मार्क लगा हुआ है, डेंट तो नहीं है, मार्क हो गया। सो दोस्तों कोई भी डेंट हो, एक तरह से मेजर डेंट हो, वो मेजर डेंट भी तरीके से बाहर निकल जाता है। अगर आपको समझना है कि मेजर डेंट कैसे बाहर निकालना है, तो आपको डेंटर वाले के पास जाना पड़ेगा। वो डेंट तो निकाल देगा, बट आपका पेंट भी उखड़ेगा, तो आपके पैसे भी काफ़ी लगेंगे। तो जो माइनर डेंट है, छोटे मोटे डेंट है, उसके भी उतने पैसे लगते हैं। बट मैं सोचा कि चलो छोटे मोटे डेंट है आप खुद निकाल सकते हैं, काफ़ी पैसे बचा सकते हैं। तो मेरी वीडियो बनाने का ये मकसद था कि आप छोटे से छोटा डेंट निकाल के अपने काफ़ी बड़े बड़े पैसे बचा सकें। और मेजर जो डेंट होते जैसे ये, वीडियो पे शो हो रहा है फोटोज़ पे, ये मेजर डेंट भी निकल जाते हैं। बट तरीका होता है इसको निकालने का, बट आपको किसी डेंटर के पास ही जाना पड़ेगा, बढ़िया डेंटर के पास, ताकि ये मेजर डेंट निकल सके। कोशिश तो ये करना कि आप खुद निकालेंगे डेंट की, बट फिर भी मैं आपको सलाह दूँगा कि आप अगर एक्सपीरियंस नहीं, एक्सपर्ट नहीं डेंट निकालने में, मेजर डेंट निकालने में, तो आप डेंटर के पास जाए। और छोटे जो भी डेंट है, जैसे इसका लगा था डेंट यहाँ पे, इस पर यहाँ पे डेंट लगा था, तो आप एक खुद निकाल सकते हैं। हालांकि ये दाग लगे तरह से, तो दाग अच्छे हैं। सो टिल देन, कैसा लगा आपको वीडियो? होप यू लाइक दिस वीडियो। सो अगली आने वाली वीडियो होगी मेरी डिक्की की वायर जब आपकी टूट जाए तो आप क्या कर सकते हैं, वेट करना वीडियो के लिए। सो टिल देन, टेक केयर, बाय।